अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये देखें मैं इस मोटरसाइकिल की जो है ना ये टैमेक चैन डालने वाला हूँ। दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि किस कंपनी की टैमेक चैन है और ये कितना अच्छा चलती है। ये देखें दोस्तों, ये फ्यूचर कंपनी की टैमेक चैन सेट है, मुकम्मल किट है। ये इसके रबड़ भी साथ हैं और टैमेक चैन भी साथ है। दोस्तों ये 2 से 220-30 रुपए की मिलती है और ये इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। दोस्तों ये मैं अक्सर डाल रहा हूँ गाड़ी में, तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट दे रही है। दोस्तों आप भी ये टैमेक चैन जो है ना ट्राई करें, बहुत अच्छी टैमेक चैन है। दोस्तों ये देखें मैं इसको लगा रहा हूँ इस तरीके से। ये देखें दोस्तों, ये इसका लगाने का तरीका दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त टैमेक चैन है दोस्तों। और ये देखें, ये मोटरसाइकिल जो है ना ये चाइना का मोटरसाइकिल है और ये इसकी टैमेक चैन। और ये देखें, ये मैंने इसका जो छोटा रूलर रबर जो है ना ये भी लगा दिया है और अब इसकी जो है ना मैं प्लेट लगाने वाला हूँ। दोस्तों हमारे साथ जुड़े रहिए। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक भी कर दें। दोस्तों मैं वीडियो नहीं बना सका क्योंकि मैं थोड़ा मसरूफ़ था। इंशाल्लाह आज से मैं डेली जो है ना एक वीडियो अपलोड करूँगा। आपका देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। ये देखें दोस्तों, ये प्लेट जो है ना ये मैंने लगा दी है। ये मैग्नेट प्लेट है और ये हमारी टैमेक चैन जो है ना ये फिट हो गई है। अब इसका जो है ना ये मैग्नेट लगाएंगे और इसकी जो है ना ये गरारी लगाएंगे और इसका टॉप मैं फिट करूँगा। दोस्तों नई वीडियो आने तक दे इजाज़त। दोस्तों वीडियो स्किप नहीं करनी, मुकम्मल देखनी है। दोस्तों अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।